आपने जरूर सुना होगा कि बना बोले भी सोशल मीडिया पर मशहूर हुआ जा सकता है। यहाँ 3 आसान तरीके बताए गए हैं जिनसे आप सबसे अलग नजर आ सकते हैं। पहले, अपने काम को खूबसूरत बनाएं। रंगीन तस्वीर, खूबसूरत डिजाइन्स और मज़ाहिया तस्वीर इस्तेमाल करें ताकि लोग आपकी तरफ मुतवज्जा हों। कैनवा और एडोबी स्पार्क जैसे टूल्स आपके बेहतरीन मददगार साबित हो सकते हैं। दूसरा, अपने अल्फाज से जादू जगाएं। दिलचस्प कहानियां, सोचने पर मजबूर करने वाले सवालात या दिलचस्प मालूमात शेयर करें ताकि लोग आपसे जुड़े रहें। और हाँ, इमोजीज का इस्तेमाल करें। तीसरा, मौसीकी और आवाज को ना भूलें। मशहूर मौसीकी या पस मंजर की आवाज का इस्तेमाल करें ताकि एक अच्छा माहौल पैदा हो। इनशॉट और टिकटॉक जैसे ऐप्स में आपको बहुत से ऑप्शन मिलेंगे। याद रखें, अहम बात यह है कि नया सोचें और कोशिश जारी रखें। इन तरीकों से आप बना कुछ बोले भी सोशल मीडिया पर अपनी पहचान बना सकते हैं। तो कोशिश करें, आपके नाजरीन आपके अगले शाहकार का इंतजार कर रहे हैं। तख्लीक करते रहें।